दोस्तों, जब हम सो जाते हैं तो हमारे गले से तरह तरह की आवाज़ निकलती है, उन्हें बोलते हैं खर्राटे। और बगल वाला काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और हमें तरह तरह की गालियाँ भी देने लगता है। इसकी वजह क्या है, हमारे अंदर से खर्राटे क्यों निकलते हैं, आज हम बताएंगे आपको हमारे अंदर से खर्राटे कैसे निकलते हैं। यानी कि जब हम सो जाते हैं तो हमारे गले की मांसपेशियाँ और जीभ की मांसपेशियाँ बहुत ज़्यादा आराम में आ जाती हैं। इसकी वजह से हमारे जो गले के ऊतक होते हैं वो इतने ज़्यादा ढीले हो जाते हैं कि हमारे अंदर से आने वाली वायु में रुकावट करते हैं, उसको ब्लॉक कर देते हैं। उसके लिए कंपन पैदा हो जाता है हमारे गले में, उसकी वजह से हमारे खर्राटे निकलते हैं। और बगल वाले को काफ़ी मज़ा आता है, वो तरह तरह की गालियाँ भी देता है। क्या इन खर्राटों के बारे में आपको पहले से पता था? तो चैट सेक्शन में लिखना न भूलें।